पता होगा ये कौन सा मॉडल है। ये आपका सुकम साइनी का ओल्ड मॉडल है। साइन वेव है, प्योर साइन वेव। ये एक एसएमडी मॉडल में आता है, एक डीप मॉडल में आता है। तो ये डीप मॉडल वाला है। देखिए सब एसएमडी कंपोनेंट नहीं है इसमें। देखिए तो इसमें फॉल्ट है कि आपका बैटरी जब लो होता है, इसमें बैटरी लो होने का टाइम पे ये आपका ट्रांसफार्मर हमिंग करेगा। ठीक है, जब 11 वोल्ट का नीचे आ जाएगा तो आपका ट्रांसफार्मर हमिंग करता है। प्रॉब्लम यही है। बैटरी अगर चार्ज रहेगा तो सही है। तो इसमें बैटरी लो इंडिकेशन नहीं आता है, आपका हमिंग साउंड ऐसा ही आता है। तो इसका मेन फॉल्ट क्या है देखिएगा, क्योंकि यूट्यूब में हम बहुत वीडियो देखा है, इसका मेन फॉल्ट के बारे में कुछ बोला ही नहीं है। क्योंकि इसमें जो उन लोगों ने बोला है, देखा है हम, आपका जो ये 7812, ये 555 एनी 555 है, इसमें डायोड ट्रांजिस्टर वगैरह सब चेंज करने के लिए बोलता है, मगर ये सब में फॉल्ट नहीं है। तो ये बहुत, मेरे पास एक सेम 2 पीसीबी है। देखिए ये भी सेम प्रॉब्लम है और ये भी सेट सेम प्रॉब्लम है। ठीक है, तो मेन फॉल्ट क्या है देखिए, क्योंकि ये जब बैटरी लो होता है तब ये बूस्ट करने का काम करते हैं। ये सप्लाई बूस्ट होता है इसमें। ये आपका देखिए, इसमें अभी हम दिखा देते हैं। इसमें फॉल्ट है तो फॉल्ट में क्या होता है देख लीजिए। तो सबसे पहले हम अभी सेट ऑन है तो ठीक है, हम दिखा देते हैं आपका 7812 में इनपुट में कितना आ रहा है। देखिए देखिए इनपुट में आ रहा है 10 वोल्ट। ठीक है, 7812 अगर है, 12 वोल्ट का रेगुलेटर है, तो आपका इनपुट कितना आना चाहिए, कम से कम सोचिए। आपका इसमें 10 वोल्ट हो चुका है और आउट देखिए कितना वोल्ट हो रहा है, 9 वोल्ट, क्योंकि इसमें 12 आउट होना चाहिए। ठीक है, इसमें आपका यहाँ पे सप्लाई आपका बूस्ट नहीं हो रहा है, बूस्ट। ठीक है, बूस्ट होना चाहिए। तो इसके लिए एक वीडियो देखा था मैंने, ये बोला है वो 555 चेंज करने के लिए यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर है, पीएनपी एनपीएन, इसको भी चेंज करने के लिए। फिर आपका यहाँ पे LM12, ये यहाँ पे 3 डायोड है। देखिए 1 2 3, ये तीनों डायोड चेंज करने के लिए बोला है। सेम प्रॉब्लम, कुछ सॉल्व नहीं हुआ। तो इसका मेन फॉल्ट देखिए क्या है, यहाँ पे देखिए एक कैपेसिटर लगा होगा ट्रांजिस्टर का बेस में। देखिए ये डायोड है कि पॉजिटिव, ये नेगेटिव से ये स्विचिंग किया है। ठीक है, तो ये कैपेसिटर देखिए, इसका वैल्यू है आपका 50 वोल्ट होगा, या इसका जगह 63 वोल्ट लगा सकते हैं। तो देखिए अभी ये कैपेसिटर लगा हुआ है इसमें। देखिए इसमें लगा हुआ है 47 MFD 50 वोल्ट। ठीक है, तो अभी सप्लाई देख लीजिए क्या है। देखिए इनपुट आ रहा है 10 वोल्ट। ठीक है, 10 वोल्ट आ रहा है और आउट देखिए कितना आ रहा है, आउट 9.19। ओके, देखिए इसमें इतना आ रहा है। तो हम इसमें सबसे पहले ये जो कैपेसिटर है इसको चेंज करेंगे। ठीक है, सेट ऑफ कर लेते हैं। अभी आप ऑन कीजिएगा तो आपका जो गेट सप्लाई है वो आपका आएगा 6 वोल्ट। ठीक है, वो भी हम चेक करा के दिखा देते हैं आपको ऑन करके। तो अभी सेट ऑन ही है, तो दिखाते हैं आपको हम पॉजिटिव साइड का सप्लाई। देखिए कितना बन रहा है, 5.71। सॉरी ये नेगेटिव साइड है, ये नेगेटिव साइड है आपका 5.57 51 ऐसा कुछ 52, और आपका पॉजिटिव साइड में कोई गेट नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये कैपेसिटर जो है इसको चेंज करते हैं। यही कैपेसिटर है, देखिए इसका वैल्यू है आपका, देखिए 47 MFD 50 वोल्ट। ठीक है, देखिए 47 50 वोल्ट। तो हम इसको लगाने वाला है इसमें 47 MFD, आपका 63 लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है अगर आपके पास 50 अवेलेबल नहीं है तो हम भी इसमें 63 लगाने वाले हैं। देखिए ये वाला 47 MFD 63 वोल्ट, तो इसमें लगा देते हैं। देखिए इस तरफ आपका पॉजिटिव होगा और इस तरफ नेगेटिव। तो लगा चुका हम, देखिए सोल्डरिंग कर लेते हैं। अभी देखिए क्या कंडीशन है इसमें, ऑन करते हैं। अभी देखिए बूस्ट होके सप्लाई कितना बना है देखिए। ठीक है, 19 बन चुका है यहाँ पे, पहले आपका 10 पॉइंट कुछ था, अभी देखिए 19 हो चुका है। और आउटपुट आपका पूरा 12 का 12 ही मिलेगा आपको। देखिए 12.7 12.7 वोल्ट। ठीक है, और अभी देखिए पॉजिटिव साइड में नेगेटिव साइड में कितना बन चुका है, 7 वोल्ट का ऊपर, पहले 5.71 72 था। ठीक है, ये देखिए। और आपका इस तरफ देख लीजिए, इस तरफ भी आपका 6 वोल्ट अभी
हो चुका है, पहले नहीं आ रहा था। अभी देखिए इस तरफ भी गेट आपका 6 वोल्ट आ रहा है, मतलब ये आपका होगा पॉजिटिव साइड। ओके, तो इसका फॉल्ट यही है, इतना आपको देखने का ज़रूरत नहीं है। फर्स्ट टाइम आप इसमें जो ये एनी 555 के साथ में देखिए जो है ये टाइमर जो ऐसी है इसका साथ में देखिए दो, एक पीएनपी एक एनपीएन ट्रांजिस्टर होगा, इसका साथ ही देखिए एक कंडेंसर होगा। यही कंडेंसर पहले आप चेंज कर लीजिएगा।